ओनली वन बुलेट। मैं जैसे आपको बोलूं कि शूट, एक बार मार के दिखाओ। हिट इट वंस। शिवा, अरे हंसो बाद में भाई। हिट, बहुत बढ़िया। सर, हमारे चोर लोग सिक्योरिटी गार्ड को बहुत मारते हैं, तो जब वो मार खाएगा आप अपना घर का बाहर का पूरा फ्रस्ट्रेशन इधर निकालो। सर, आपको स्टार्ट करनी है बाइक। सर, जैसे बाइक शुरू होगी वैसे आपका हवा शुरू होगा। सर, आपका पहला सीन है, सर आपका क्लाइमैक्स है। लुक एट द स्क्रीन, स्टार्ट। ये तो बहुत ज्यादा फ्रस्ट्रेशन हो गया। सर, टेबल मत तोड़ दीजिएगा। स्टॉप इट, स्टार्ट द बाइक, स्टार्ट द एयर। वेरी नाइस सर, चालू कीजिए एंड देयर इट इज। बहुत बढ़िया सर, फुल स्पीड में ऐसे ही सही आ रहा है, बहुत बढ़िया। तो दोस्तों, जैसा आप लोग देख सकते हैं, दिस इज अ प्रॉपर वे बाय व्हिच अ साउंड स्टूडियो वर्क्स। इसी तरीके से एक म्यूजिक प्रोड्यूसर एक फिल्म में या फिर एक सीरियल में साउंड इफेक्ट्स को ऐड करते हैं। दिस इज अ डेमो ऑफ अ साउंड स्टूडियो वाइड एट वर्क। बहुत बढ़िया कर रहे हैं सर। चलाते चलाते हम जरा बात करेंगे सर। सर, आर यू मैरिड? या मैडम आई है? घर में अच्छी ट्रेनिंग चल रही है मैडम खाना बनाने की। नाइस सर, घर में खाना बनाते हैं? बहुत ही अच्छा कर रहे हैं सर। आप भी बनाया कीजिए, खाना साथ में बनाने से प्यार बढ़ता है सर। दोस्तों, एक बार तालियां तो हो जाए इन सबके लिए। बहुत ही बढ़िया कर रहे हैं सर, बहुत ही बढ़िया। क्या कोई बता सकता है which is the first movie with sound? Exactly, it's Alamara. Alamara was the first movie with sound released in the year 1931. Shiva, get ready. रुको, get ready. I will tell you to shoot, तभी मार देना है। Wait. Pick up the hammer. Shoot. अरे भाई, हमारे